तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं इंजन माउंट हो गया है, मैंने कार्बोरेटर भी लगा दिया है इस चीज़ पे। अब जो है बारी आती है हमारी वायरिंग की, और मैं पूरी तरह से वायरिंग में लगा हुआ हूँ स्टार्टिंग टू एंड तक। तो पॉइंट इज़ इसमें मैंने काफ़ी सारे चेंजेस करे हैं चेसी में। तो मुझे जो है वायरिंग, पहली बात तो मैं ओल्ड वे से नहीं रख सकता, बिकॉज पुराने तरीके में ये पूरी जो है वायरिंग जो चेसी है उसके ऊपर रोल होती है टिल द एंड। बट इसमें मुझे सारी वायरिंग इंटरनल करनी है, बिकॉज सारे प्लास्टिक पार्ट्स में पहले ही हटा चुका हूँ। तो उस चीज़ की प्लानिंग के लिए मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा। मैं अभी भी ये जो है प्लानिंग फेज़ में ही इसको लगा रहा हूँ अभी जिप टाइप के थ्रू। एंड अभी मैं इसको रोल करके ट्राई करूँगा कि ये दोबारा टैंक की तरफ ही जाए, बिकॉज़ पीछे जो कंपार्टमेंट मैंने बनाया है बैटरी के लिए, जो कि सीट के नीचे आएगा, उसमें ज़्यादा जगह नहीं है। ये सारे CDI कॉयल एंड चार्जिंग रेक्टिफायर हो गया, हमारे फ्यूजेस हो गए, ये सब चीज़ें जो हैं, मुझे पहले कोई सॉल्यूशन नहीं मिल रहा था उसको लगाने का। बट इवेंचुअली मैंने ट्राई किया, मैंने सोचा एंड इसको मैंने रोल करके आगे ही टैंक की तरफ ले जाने की कोशिश करी। बिकॉज़ ये जो मेरा कस्टम टैंक है GT का, इसके नीचे काफ़ी हॉलो स्पेस है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं प्रॉपरली इसके नीचे मेरे सेटअप हो रही थी। तो मैंने फिर वही आगे परस्यू किया इसको करने का, कि प्रॉपर सेट करा, बार बार टैंक लगा के देखा कि ये प्रॉपर फिट हो रहा है नहीं हो रहा, एंड विल इट वर्क और नॉट।